कि मैं बातूनी बहुत हूँ मगर मुझे बात करनी नहीं आती, मैं बातूनी बहुत हूँ मगर मुझे बात करनी नहीं आती, यूं ही बेतकल्लुफ़ी में सुबह से शाम, शाम से रात करनी नहीं आती, मैं बातूनी बहुत हूँ मगर मुझे बात करनी नहीं आती। झील के किनारे बैठकर खुद ही से बोल सकता हूँ मैं, रात भर पंखे को ताक कर हज़ार ख्यालों के पालने में झूल सकता हूँ मैं, पर कंठ से चढ़कर आवाज़ मेरे हलक पर रुक जाती है, होठ सूख जाते हैं जब नौबत बात करने की आती है। झील के किनारे बैठकर खुद ही से बोल सकता हूँ मैं, रात भर पंखे को ताक कर हज़ार ख्यालों के पालने में झूल सकता हूँ मैं, पर कंठ से चढ़कर आवाज़ मेरे हलक में रुक जाती है, होठ सूख जाते हैं जब नौबत बात करने की आती है, ऐसी फांस लग जाती है कि सुई से भी नहीं निकलती, अरे इरादतन तो छोड़िए, अब तो गलती से भी ये कमबख्त जुबान नहीं फिसलती। ये ऐसी विडंबना है कि चाह कर भी बयां नहीं कर सकता हूँ मैं, ये ऐसी विडंबना है कि चाह कर भी बयां नहीं कर सकता हूँ मैं, घूट भी ऐसा फंस जाता है कि ना उगल पाता और ना निगल सकता हूँ मैं। वो वक्त और था जब महफिलें मेरी होती थीं, वो वक्त और था जब महफिलें मेरी होती थीं, अब तो मैं उन महफिलों में होता हूँ। तब मखमल का तख्त था मेरा जहाँ से बात किया करता था मैं, अब तो बस अपने सपने के किले में सोता हूँ, और ये नामकूल सपने भी अब तब से शुरू होते हैं जब महफिल सारी सिमट जाती है और जो अब तक भरी थी ठसा ठस वो कुर्सियाँ खाली हो जाती हैं। तितर बितर बैठी लेटी वो ताकती हैं मुझको, और कुछ तो मुझसे नाराज़ होकर मुझसे मुँह तक फेर लेती हैं। एक सन्नाटा सा पसर जाता है, खामोश हवा माहौल में बाहें पसार लेती है, तब शुरू होता है वक्त मेरा रंग जमा देता हूँ, पर मौका जब लोगों से बात करने का आता है तो खुद में ही खुद को छुपा लेता हूँ। लेकिन उन रूठी हुई कुर्सियों को मना सकता हूँ मैं, खाली सकरी गलियों में मेले लगा सकता हूँ मैं, उस पुराने पड़े रेडियो का अमीन सयानी बन सकता हूँ मैं, हर महफिल के हीरो का संवाद हो सकता हूँ मैं, पर मुझे पकड़ना मत अकेले में वरना ये भी छूट जाएगा, बात करने का सपना मेरा हमेशा के लिए टूट जाएगा। और मेरी आँखों में अंबार लगा है मेरे जज्बातों का, मेरा चेहरा गवाह है मेरे हालातों का, उनको तुमसे साझा करके बाँट कैसे सकता हूँ मैं, जो चल रहा है बहुत अंदर मुझ में कहीं उसे महज शब्दों में बयां कैसे कर सकता हूँ मैं। और तुम भी ये ना समझ लेना कि ये चुप्पी अहंकार है मेरा, चाहे मैं करूं या ना करूं, तुम ज़रा देर मुझसे बात ज़रूर कर लेना। समझा सकता तो मसला ये इतना पेचीदा होता ही नहीं, शुरू हो सकता अगर बातों का सिलसिला तो ख़त्म होता ही नहीं। सोचता हूँ हर पल यहीं कि काश किस्से और कहानियाँ कहते सारी उम्र बीत जाती, गुजारिश मेरे कुछ कहने की नहीं, मेरे चुप हो जाने की करी जाती, पर मेरा सपना सुनहरी कालीन है, मेरा यथार्थ है जंग लगी वो लोहे की टपकती बरसाती, जिसकी हर दरार से टपकती बूंद यहीं कहती है टप से गिर के कि मैं बातूनी बहुत हूँ मगर मुझे बात करनी नहीं आती, यूं ही बेतकल्लुफ़ी में सुबह से शाम, शाम से रात करनी नहीं आती। आओ मिलने कभी मुझसे, मैं उन दराज़ों में मिलता हूँ, स्याही के रंग में कभी तो कभी वक्त के इरादों में मिलता हूँ, पीले पड़ गए हैं जो पन्ने सालों से इंतज़ार में तुम्हारे, उनके हर धुंधले अक्षर के पुख्ता वादों में मिलता हूँ, पर उम्मीद ना रखना कि बोल सकेगा संकल्प दो शब्द भी तुमसे, अरे ओ मेरे साथी, हो गया बरसा बोले बतलाए, अब आवाज़ ना जाने क्यों नहीं निकल पाती। लेकिन सुनो घबराओ मत तसल्ली रखो आवाज़ दुरुस्त है मेरी, बस समझ लो तुम खामोशी मेरी, क्योंकि अब आलम ऐसा है कि गला रुंध जाता है, सांस अटक जाती है, जुबान अकड़ जाती है और आंख मेरी भर आती है, जब होता है एहसास कि मैं बातूनी बहुत हूँ मगर मुझे बात करनी नहीं आती, यूं ही बेतकल्लुफ़ी में सुबह से शाम, शाम से रात करनी नहीं आती।